पाणीपाग को नहीं आसुची वर्तमान ताजा एवं बड़ अपडेट 13टी जिले में उत्पात करिबो वर्षा लघुचाप जोगु प्रबल वर्षार संभावना ए सबु जिला को रहिला सतर्क सूचना। तेबे आपन को अंचल रे पाणीपाग स्थिति आगामी दिन में कौन रहिबो एवं वर्तमान वर्षा को नहीं कौन अपडेट रही जानिया पे चाहूले वीडियो को आगु शेष पर्यंत देखंतु। चैनल को ता पूर्व जेमिति हेले सब्सक्राइब करनियंतु। तेबे बंगोपसागर रे एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होईछि। लघुचाप क्षेत्र जोगु राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। राज्यर प्राय 13टी जिले में प्रबल वर्षा हेबा नै पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। आज मयूरभंज और केन्दुझर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबा नै संभावना रही। तेणु पाणीपाग विभाग पक्षरु प्रबल वर्षा नहीं अन्य 11 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। एही तालिका रे झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, संबलपुर, देवगढ़ समेत बरगढ़ और अनुगुल जिला को येलो वार्निंग जारी रही। से भाव में ढेंकानाल, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिला को वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। एत व्यतीत तली अंचल में पानी जमीवा नहीं सतर्क कराई दैछन्ति एसआरसी। वर्तमान समय पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट सारा राज्य में वर्षा जारी रही एवं खूब शीघ्र आप देखिए बन्यार परिस्थिति सृष्टि हो जो भाव में वर्षार परिमाण बढ़िबार लगी। आगामी किछि दिन को नहीं ओडिशा पई सतर्क सूचना जारी रही। खास करी एही सबु जिला को येलो वार्निंग जारी करिसेंती पाणीपाग विभाग। वर्तमान समय ए वर्ष जो मौसमी रही 5टी मुंड नहीं सारी बेले चारिआडे वर्तमान पानी जमी रही। लोक मैंने नाही नथिबा असुविधार मध्य सम्मुखीन होउछंती। ओडिशार विभिन्न जगार बहुत चित्र सामना को आसुची। तेबे वर्तमान आपन अंचल पाणीपाग स्थिति केमती रही आमु कमेंट करी जणांतु एवं आगामी दिन अपडेट जानिया पे हमसे जोड़ी ही रहिथांतु। खास करी पाणीपाग ताजा रिपोर्ट आमे आपन पाखु नेसिबु। सेते हम चैनल को जेमिति हेले सब्सक्राइब करनियंतु। मु रहिली नमस्कार।